أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لقد قال الله سبحانه وتعالى بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض، أعدت للمتقين. اس آیت مبارکہ میں اللہ رب العزت نے اپنے بندوں کو جو ایمان کے زیور سے آراستہ ہیں، دو چیزوں کی طرف دوڑنے اور لپک کر جانے کی دعوت دی ہے. وسارعوا، تیزی اختیار کرو، جلدی کرو، دوڑو اور لپکو، الی مغفرۃ من ربکم، اپنے رب کی مغفرت کی طرف. اور دوسری چیز بجنت، اور جنت کی طرف. عرضہ السماوات والارض، جس کا عرض، جس کی چوڑائی آسمانوں اور زمینوں کے عرض کے برابر ہے، اور طوالت کا کوئی اندازہ نہیں ہے. عدت للمتقین، جو متقین کے لیے تیار کی گئی ہے. تو اس آیت مبارکہ میں یہ ہمیں حکم دیا جا رہا ہے کہ دو چیزوں کی طرف پہنچنے کے لیے بہت جلدی اور بہت تیزی اختیار کرو. ایک رب تعالیٰ کی بخشش اور مغفرت، دوسرا جنت. وجہ یہ ہے کہ ان اجسامکم علی النار لا تقوا، کہ تمہارے جسم کی چمڑیاں جہنم کی آگ کو برداشت نہیں کر سکتی. جہنم سے بچنا تمہاری ضرورت ہے. نارکم ہذہ جزء من 70 جزء من نار جہنم، جہنم کی آگ جو ہے وہ دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ گرم ہوگی.
اشتقت النار الى ربها فقالت يا رب اكل بعضي بعضا. خود جہنم اللہ تعالیٰ کے دربار میں شکایت کرنے پر مجبور ہو گئی کہ مجھ میں اتنی تیزی پیدا کر دی، اتنی گرمی اور حرارت پیدا کر دی کہ میری آگ مجھے کھائے جا رہی، تو اس آگ کو کیسے برداشت کرو گی؟ لہذا یہ جلدی اور تیزی اختیار کرنا تم سب کی ضرورت ہے، تم سب کے فائدے کے لیے ہے. ایک رب تعالیٰ کی مغفرت، دوسرا جنت کا حصول. اللہ تعالیٰ کی مغفرت اگر حاصل ہو جائے تو یہ جنت کے حصول کا راستہ ہے، تو آپ کا ہدف یہ دو چیزیں بن جائیں اور اس میں کسی قسم کی غفلت نہ ہو، سستی کا مظاہرہ نہ ہو، بلکہ بندہ ہر وقت مستعد ہو اور کوشاں رہے ان دو چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے. مغفرت کا معاملہ اللہ تعالیٰ کے سپرد ہے، اللہ تعالیٰ چاہے تو ایک ہی بار کی توبہ سے 100 سال کے گناہ معاف کر دے، اور چاہے تو ایک ہی گناہ پر پکڑ لے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، دخلت النار امرأة فی حرة، ایک عورت جہنم میں داخل ہو گئی ایک بلی کی وجہ سے، رابطہ تھا جس کو اس نے بلا وجہ باندھ دیا، فلا ہی اطعمتھا، نہ اس کو کھلایا پلایا، ولا ترکتھا، نہ اس کو چھوڑا اور آزاد کیا، کہ تأکل من خشاش الارض، کہ وہ خود ہی زمین سے اپنے رزق تلاش کر لیتی. فماتت جوعا، بھوک سے مر گئی. اللہ تعالیٰ نے اس عورت کو پکڑ لیا اور اس کو جہنم میں داخل کر دیا. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، اور طبرانی میں یہ الفاظ بھی ہیں کہ بلی بھی اس کے ساتھ ہے اور اس کو مستقل نوچ رہی ہے. تو ایک ہی گناہ پر مواخذہ بھی ہو سکتا ہے اور 100 سال کے گناہ معاف بھی ہو سکتے ہیں، لیکن مغفرت کا معاملہ بڑا آسان ہے. اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے، ارحم الراحمین، جو بہت جلد اپنے بندے سے راضی ہو جاتا ہے اور بہت جلد اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. بس بندے کے دل سے صدق توبہ اور صدق حصول مغفرت ظاہر ہونی چاہیے. اللہ رب العزت دلوں کے بھید جانتا ہے اور دلوں کے احوال جانتا ہے، اور اگر واقعتاً صدق توبہ بندے کے دل میں موجود ہے تو اللہ رب العزت ایک لمحے میں بندے سے راضی ہو جاتا ہے اور اس کے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے. یہ معاملہ اس کا کمال فضل کا معاملہ ہے، ورنہ گناہوں کی کثرت کی بنا پر ہم معافی کے قابل نہیں ہیں، مگر یہ پروردگار کے کمال فضل کا معاملہ ہے. عدل کرے تو تھر تھر کانپیں اونچی شانوں والے، اور فضل کرے تو بخشے جائیں مجھ جیسے منہ کالے. اس کے فضل کا ہمیشہ سوال کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے فضل سے فیض یاب فرما دے اور گناہوں کو معاف فرما دے. یمد یدہ بالنہار لیتوب مسیء اللیل، دن شروع ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنا ہاتھ پھیلا دیتا ہے تاکہ جن بندوں نے رات کی تاریکی میں گناہ کیے ہیں وہ دن کے اجالے میں توبہ کر لیں. ویمد یدہ باللیل لیتوب مسیء النہار، رات چڑھتی ہے تو اللہ تعالیٰ پھر ہاتھ پھیلا دیتا ہے تاکہ جن بندوں نے دن میں گناہ کیے ہیں وہ رات کی تاریکی میں چھپ کر مجھ سے توبہ کر لیں. اور رات تو ایک طرح کا موسم بہار ہوتا ہے اہل ایمان کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ہاتھ پھیلائے ہوئے اپنے بندوں کی توبہ کا انتظار کرتا ہے، اور اسی پر اکتفا نہیں کرتا، بلکہ جب رات کا آخری تیسرا پہر باقی بچتا ہے تو اللہ رب العزت آسمان اول پہ نزول فرماتا ہے
اور فجر کے طلوع ہونے تک پکارتا ہے حل میں مستغفر فاغفر لہ، ہے کوئی مجھ سے گناہ بخشوانے والا میں اس کے گناہ بخش دوں، حل میں مسترزق فارزقہ ہو، ہے کوئی روزی کا طالب کہ میں اس کو روزی عطا فرما دوں، حل میں مستشف فاشفیہ ہو، ہے کوئی شفا کا طالب کہ میں اس کو شفا عطا فرما دوں. جب رات کا تیسرا آخری پہر باقی بچتا ہے تو اللہ تعالی آسمانی اول پہ نزول فرماتا ہے اور فجر کے طلوع ہونے تک پکارتا رہتا ہے پکارتا رہتا ہے کہ مجھ سے گناہ بخشوا لو، مجھ سے روزی مانگ لو اور مجھ سے شفا طلب کر لو. یقیناً یہ راتیں گناہوں کی بخشش کے لیے ایک موسم بہار سے کم نہیں ہوتی. اہل ایمان کے لیے یہ مسرت اور شادمانی کا ایک پیغام ہوتی ہیں، اور جن کے دلوں میں سچا ایمان ہے اور سچی طلب ہے جنت کے لیے وہ یقیناً راتوں کی آمد پر خوش ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے راز و نیاز کرتے ہیں، ایک راست تعلق قائم کرتے ہیں اور گناہوں کو بخشوانے کے لیے دعائیں مانگتے رہتے ہیں. ہمیں بھی اس طرح توجہ دینی چاہیے. خالق کائنات کا یہ فرمان کہ توبہ کی طرف جلدی کر لو، مغفرت کی طرف جلدی کر لو، بڑی اہمیت کا حامل ہے اور ہم کو غور و فکر کی دعوت دیتا ہے. ہمارے سلف صالحین توبہ کے معاملے کو جانتے اور پہچانتے تھے، اس کی عظمت اور حیبت کو پہچانتے تھے، اس لیے کبھی ایک گناہ بھی ان سے سرزد ہو جاتا تو اس کی حیبت ان پر طاری ہو جاتی تھی. ابو حذیفہ بن عتبہ رضی اللہ تعالی عنہ اسلام قبول کر چکے تھے اور جنگ بدر میں اللہ کے پیغمبر کے ساتھ تھے، مگر ان کے والد عتبہ اسلام قبول نہ کر سکے. دعائیں کرتے تھے اور ان کی خواہش اور تمنا تھی بلکہ امید بھی تھی کہ میرے والد بھی جلدی اسلام قبول کر لیں گے، مگر جنگ بدر میں وہ قتل ہو گئے، جس کا ان پر ایک ملال طاری تھا کہ والد نے اسلام قبول نہیں کیا اور کفر اور شرک کی حالت میں مارے گئے. اسی دوران نبی علیہ السلام کا ایک اعلان ان کی سماعت سے ٹکرایا اور انہوں نے سنا کہ مشرکین جو آئے ہیں مقابلے کے لیے سب کو قتل کر سکتے ہو سوائے میرے چچا عباس کے، کیونکہ آپ کو بذریعہ وحی آگاہ کر دیا گیا تھا کہ عباس اسلام قبول کر چکے ہیں اور مجبوراً یہاں لائے گئے ہیں، تو عباس کو قتل نہ کرنا. ابو حذیفہ جو والد کے قتل کے ایک غم میں بیٹھے تھے، افسردہ تھے، ان کی زبان سے ایک جملہ نکل گیا کہ ہمارے باپ قتل ہوں تو آپ کے چچا کیوں نہ قتل ہوں. یہ جملہ کہہ بیٹھے اور بعد میں بڑا ملال ہوا، بڑا اس پر رنجیدہ ہوئے کہ میں نے کیا کہہ دیا. نبی علیہ السلام نے یہ بات سن لی تھی، مگر آپ نے اس لیے اس کا نوٹس نہ لیا کہ اس وقت ابو حذیفہ بہت ہی افسردہ ہیں اور بڑا ان پر ملال ہے اپنے والد کی جدائی کا. تو بندے کی یہ کیفیت ہو تو اس طرح کے الفاظ زبان پر آ ہی جاتے ہیں. آپ نے کچھ محسوس نہ کیا، مگر ابو حذیفہ اس کو محسوس کرتے رہے اور یہ ایک ملال ان پر طاری رہا. توبہ کرتے رہے، استغفار کرتے رہے، حتیٰ کہ اپنی توبہ میں یہ الفاظ کہے کہ یا اللہ میں تب سمجھوں گا کہ تو نے مجھے معاف کر دیا کہ کسی میدان جہاد میں کسی معرکہ میں میرے گلے پر تلوار چل جائے اور میں شہید ہو جاؤں، پھر میں سمجھوں گا کہ تو نے مجھے معاف کر دیا. اس کے بعد ہر جہاد میں آتے، ہر معرکے میں شریک ہوتے کہ اس معرکے میں شہادت کی موت مل جائے، مگر نبی علیہ السلام کے حیات مبارکہ تک وہ کسی معرکے میں شہید نہ ہو سکے. ابو بکر صدیق کا دور آیا، جنگ قادسیہ میں یہ شریک تھے اور واقعتاً ایک کافر کی تلوار گلے پر چل گئی اور شہادت کا جام نوش کر گئے. تو ایک جملے کا ملال ایک پوری زندگی ان پر طاری رہا اور اس کی بخشش کے لیے کوشاں رہے، ہر معرکے میں شریک ہوئے، ہر جہاد میں شریک ہوئے، تاکہ اللہ رب العزت یہ جملہ جو میں نے کہہ دیا یہ اس کو دھو ڈالے اور مجھے معاف کر دے. یہ سلف صالحین جانتے تھے، صحابہ کرام جانتے تھے
कि एक एक गुनाह की क्या हैबत है और क्या एक बंदे पर मुश्किल तारी हो सकती है। वो गुनाहों को याद रखते थे और तौबा और इस्तिग़फ़ार करते रहते थे। हमारा गुनाहों का मामला बहुत फैल चुका, बड़ा वसी हो चुका। हमें चाहिए कि हम इस मग़फ़रत के हुसूल के लिए जल्दी और तेज़ी इख्तियार करें। सलफ़ सालिहीन की तरह अबू लुबाबा अल-बदरी, नबी अलैहिस्सलाम के सहाबी, उन्होंने तो जुमला भी नहीं कहा, सिर्फ एक इशारा किया था बनू कुरैज़ा के यहूदियों के लिए कि जब नबी अलैहिस्सलाम ने सअद इब्न मुआज़ को भेजा तहकीम के लिए कि तुम्हारा फैसला सअद करेंगे, 20-22 दिन मुहासरा रखा आपने, बिलाखिर यहूदी तहकीम पर राजी हो गए कि जो फैसला आप करेंगे हमारे लिए काबिल कबूल होगा। तो आपने सअद इब्न मुआज़ को भेजा। अबू लुबाबा की चूंकि वो कौम के अफराद थे और कुछ उनकी रिश्तेदारियां भी उस कौम में थीं, तो उन्होंने एक एहसान करना चाहा और सिर्फ यहूदियों को देखकर इशारा किया, जैसे गले की तरफ कत्ल का इशारा करते हैं कि तुमने सअद इब्न मुआज़ को कबूल कर लिया फैसले के लिए, और सअद का फैसला ये होगा, एक हाथ से जैसे गला काटते हैं, सिर्फ ये इशारा करके दिखाया, बात कोई ना की। और उनको भी इस अपने इशारे का मलाल हुआ और बड़े रंजीदा हुए, बहुत तौबा और इस्तिग़फ़ार करते रहे, हत्ता के मदीना लौटकर मस्जिद नबवी के सतून के साथ अपने आप को बांध लिया कि उस वक्त तक मैं नहीं अपने आप को खोलूंगा, ना कुछ खाऊंगा ना कुछ पीऊंगा जब तक अल्लाह ताला मेरी तौबा ना उतार दे और मेरी तौबा ना कबूल कर ले। और कई दिन बांधे रखा, नमाजों के औकात में खोलते, नमाज बा जमात पढ़ लेते, फिर अपने आप को बांध लेते, न खाना खाया ना पानी पिया, हत्ता कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनकी तौबा कबूल कर ली और सहाबा आए बशारत लेकर, खुशखबरी लेकर कि आपकी तौबा कबूल हो चुकी, लिहाजा हम आपको खोल देते हैं। फरमाया कि नहीं, उस वक्त तक नहीं निकलूंगा जब तक अल्लाह के प्यारे पैगंबर अपने मुबारक हाथों से ना खोल दें। तो एक एक जुमले का, एक एक हरकत का उनको अंदाजा था कि ये एक बहुत बड़ा वबाल बन सकता है, और ये एक ही जुमला, ये एक ही हरकत, ये एक ही गुनाह हमारे लिए जानलेवा साबित हो सकती है। ये सलफ सालिहीन की सोच और उनकी फिक्र का महवर था। अल्लाह ताला ने जो फरमाया कि सारे हो, जल्दी करो, लपको और दौड़ो अपने रब की मग़फ़रत की तरफ। बड़ा वो गफूर रहीम है, बड़ा अरहमुर रहीमीन है। ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूबा जमीअ, अल्लाह पाक की रहमत से मायूस न होना, बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सारे गुनाहों को बख्शने वाला है। दूसरी ये जन्नत, व जन्नत इन अर्ज़ुहा समावातु वल अर्ज़, और दौड़ो जन्नत की तरफ जिसका अर्ज आसमानों और जमीनों के बराबर है, उस जन्नत को पाने के लिए दौड़ो। रास्ता उसका मग़फ़रत का ही है। जन्नत में वो इंसान दाखिल हो ही नहीं सकता जिसके दामन में एक गुनाह भी चिमटा हो, एक गुनाह भी उसके दामन के साथ मुअल्लक़ हो, वो जन्नत में दाखिल हो ही नहीं सकता जब तक उस गुनाह को बख्शा ना जाए, या तो तौबा के जरिए अल्लाह ताला अपने फजल से अपने बंदे को माफ़ कर दे, और अगर उस वो माफ़ी हासिल ना कर सका तो फिर उसे जहन्नम की आग में जलाया जाएगा, उस भट्टी में जलाया जाएगा। जब तक वो जहन्नम की आग और वो भट्टी उस गुनाह को धो ना डाले और साफ ना कर दे, वो भी अगर अकीदा सही है, साहिब तौहीद है, तो फिर वो जन्नत के दाखिले के काबिल होगा। तो जन्नत का हुसूल इसी मग़फ़रत के रास्ते से है। तो इस्तिग़फ़ार और तौबा की तरफ जल्दी करो ताकि जन्नत की तरफ तुम्हारा सफर तेज हो जाए और आसान हो जाए और जन्नत का दाखिला मुमकिन हो जाए। जन्नत के हुसूल और जन्नत की तलब के लिए एक फार्मूला हमारे सामने मौजूद है। नबी अलैहिस्सलाम के दौर में तो बाकायदा बशारतें मिलती थी सहाबा किराम को, अगर फलां काम कर दो तो जन्नत है, फलां अमल कर लो तो जन्नत है। अब वो बशारतों का सिलसिला नहीं है, लेकिन किताब मुकद्दस कुरान पाक हमारे सामने मौजूद है। अल्लाह पाक का फरमान है, अनज़लना इलैकुम किताबन फीह ज़िक्रुकुम अफला ताक़िलून, लक़द अनज़लना इलैकुम किताबन, हमने तुम्हारी तरफ एक किताब उतारी है, फीह ज़िक्रुकुम, इस किताब में तुम सब का जिक्र मौजूद है।
تم سب کا ذکر موجود ہے اس کتاب میں، تو عقل سے کام کیوں نہیں لیتے، سوچتے کیوں نہیں؟ ذکر کی بہت سی تفسیریں ہیں، ذکر سے مراد شرف بھی لیا گیا ابن عباس کی تفسیر کے مطابق، اور امام مجاہد جو قرآن کے بہت بڑے مفسر تھے، وہ ذکر سے مراد فی حدیثکم، تمہاری باتیں موجود ہیں، تمہارا ذکر موجود ہے، جس کا معنی یہ کہ قرآن تمہارے لیے ایک آئینے کے طور پر ہے، اسے کھول کے بیٹھو تو تمہیں کہیں نہ کہیں اپنا چہرہ نظر آ جائے گا، اپنے آپ کو تلاش کر لو گے قرآن پاک میں، اپنا ذکر ڈھونڈ لو گے اگر قرآن سے تمہارا تعلق ہو، اور اس کو کھول کر دیکھو اور پڑھو تو سب کا ذکر موجود ہے، زید کا، عمر کا، بکر کا، وہ تم تلاش کرو اور اس آئینے کو سامنے رکھو اور دیکھو کہ تمہارا چہرہ تمہیں کہاں دکھائی دے رہا ہے، اور جہاں اہل جنت کی اوصاف موجود ہیں ان اوصاف کو پڑھو، اپنے اوپر منطبق کرو کہ یہ اوصاف ہمارے اندر ہیں یا نہیں، ہمارا چہرہ یہاں موجود ہے یا نہیں، اور اگر نہیں تو پھر وہ اوصاف اپناؤ اس نیت کے ساتھ کہ اللہ تعالی نے اہل جنت کے یہ اوصاف ذکر کیے ہیں اور میں یہ اوصاف اپنے اندر پیدا کر لوں تاکہ اس جگہ اپنی موجودگی کے قابل ہو سکوں، اس جگہ میرا چہرہ اور میری شکل موجود ہو، جیسے ہم نے آیت کریمہ پڑھی، وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ عِدَّتْ لِّلْمُتَّقِينَ، یہ جنت جس کی طرف آپ کو لپکنے کی دعوت دی گئی، دوڑ کر جانے کی دعوت دی گئی، وہ جنت متقین کے لیے تیار کی گئی ہے، اور ان کے اوصاف یہ ہیں، الذین ينفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین، یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، تنگی ہو تو بھی خرچ کرتے ہیں، آسانی ہو تو بھی خرچ کرتے ہیں، ہر حال میں انفاق فی سبیل اللہ، یہ ایک دھن ان پر سوار رہتی ہے اور وہ خرچ کرتے ہیں، فراخ دلی کے ساتھ بھی، مشکل حالات ہوں تو بھی جو ممکن ہو سکے خرچ کرتے ہیں، والکاظمین الغیظ غصے کو پی جانے والے، والعافین عن الناس اور لوگوں کو معاف کر دینے والے، واللہ یحب المحسنین اور احسان کرنے والے، کہ اللہ تعالی محسنین سے محبت کرتا ہے، والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ، اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جب وہ کبھی اپنے اوپر ظلم کر بیٹھیں، زیادتی کر بیٹھیں، کسی گناہ کا ارتکاب کر بیٹھیں تو فوراً ذکر اللہ، اللہ تعالیٰ کا ذکر شروع کر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا شروع کر دیتے ہیں، فاستغفروا لذنوبہم، اور فوری توبہ اور استغفار کر لیتے ہیں، تو من یغفر الذنوب الا اللہ، اللہ کے سوا گناہوں کو کون بخشنے والا ہے، اللہ تعالیٰ ہی گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، ولم یصروا علی ما فعلوا وهم یعلمون، اور جو گناہ ایک بار ہو گیا پھر وہ بار بار نہیں کرتے، اصرار نہیں کرتے، توبہ کر کے توبہ پر قائم رہتے ہیں، یہ اوصاف ہیں، اپنے اندر ان اوصاف کو چیک کریں کہ ہم میں یہ موجود ہیں یا نہیں، کیونکہ آگے فرمایا کہ اولئک لہم مغفرۃ من ربہم وجنہ، یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے رب تعالیٰ کی طرف سے مغفرت بھی ہے، وہ جنات ان اور جنات ہیں، باغات ہیں، جنتیں ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کے اللہ تعالیٰ نے مغفرت کا وعدہ بھی فرمایا اور جنات اور باغات بھی تیار کر دیے جس میں ہمیشہ رہیں گے، ونعم اجر العاملین، اور یہ بہترین اجر ہے کام کرنے والوں کا، عمل کرنے والوں کا، تو اس مقام پر اپنے آپ کو تلاش کریں، یہ اوصاف ہمارے اندر موجود ہیں، ہم ہر حال میں خرچ کرنے کے عادی ہیں، بھکاری تو نہیں ہے، اپنے ہاتھوں کو پھیلانے والے تو نہیں ہیں، دنیا کی طلب کے حریص تو نہیں ہیں، بلکہ ہر حال میں تنگی ہو آسانی ہو کچھ نہ کچھ خرچ کرتے ہیں، یہ منہج اپنانے والے،
और फिर लोगों की लफ्जों को माफ करने वाले, गुस्से को पी जाने वाले, अल्लाह के बंदों पर एहसान करने वाले, जो भी एहसान का मौका मिल जाए और अगर कोई ज्यादती और गुनाह हो जाए तो अल्लाह के जिक्र और तौबा के मामले को मौखर ना करने वाले, बल्कि फौरन अल्लाह का जिक्र करने वाले और फौरन तौबा और इस्तिगफार के मनहज को अपनाने वाले, जैसा कि नबी रसूलुल्लाह की हदीस है, वत पे सैयद और हसन तम हो, कोई गुनाह हो जाए तो फौरन कोई नेकी कर लो ताकि वो नेकी उस गुनाह को मिटा दे। अल्लाह ताला की रहमत और मगफरत की वसरत की आप इंतहा देखें कि मलाइका को अल्लाह ताला का हुक्म है कि मेरा बंदा कोई गुनाह करे तो उसको नोट ना करना, बल्कि छह पहर इंतजार करना, अगर मेरा बंदा जिक्र कर ले और तौबा कर ले तो उस गुनाह को लिखने की जरूरत नहीं है, छह पहर इंतजार करना। सही हदीस है नबी अलैहिस्सलाम की। लेकिन एक इंसान अगर गुनाह भी करे, इतना जरी हो और तौबा और जिक्रुल्लाह के मामले को भी मुअख्खर करता रहे तो ये बहुत बड़ी बदनसीबी और महरूमी है, जबकि खालिक कायनात इस कदर रहम करने वाला, अरहमुर राहिमीन, अरहमुर राहिमीन, क्या उसकी मोहब्बत का आलम है और क्या उसकी रहमत का आलम है। नबी अलैहिस्सलाम से एक मजलिस में सवाल हुआ कि गुनाह करके नेकी कर लें, क्या गुनाह करके ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लेना भी नेकी है? फरमाया कि ये सबसे बड़ी नेकी है, अल्लाह की तौहीद का इकरार और इतराफ, और उस तौहीद की असास पर उसका खौफ, दिल में खौफ मौजूद हो, मलाल मौजूद हो, दिल में नदामत का एहसास हो, तो गुनाह के बाद ला इलाहा इल्लल्लाह बहुत बड़ी नेकी। इस नेकी के तीन पहलू हैं, एक दिल के अंदर नदामत का एहसास, दूसरा परवरदिगार की तौहीद का इकरार और एतराफ, और तीसरा जिस शैतान ने उस गुनाह पर आमादा किया उसकी कब्र को तोड़ देना। सुफियान सौरी रहमहुल्लाह का कौल है कि लैसा शैउन अक्ता लज़हर इब्लीस मिन कौल ला इलाहा इल्लल्लाह, कि सबसे ज्यादा जिस अमल से इब्लीस की कमर टूट जाती है वो ला इलाहा इल्लल्लाह है। जब कोई बंदा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता है तो इब्लीस की पुश्त पर वार करता है जो उसकी कमर को तोड़ देता है। इस कलमे की कसरत जिक्र से इब्लीस पर वार करते जाओ और कोड़े बरसाते रहो, हत्ता कि वो मांदा होकर गिर जाए और वो खबीस इतना कमजोर पड़ जाए कि आपको बरगिलाने के काबिल ना रहे। याद रखो, अगर शैतान तुमसे ताकतवर है तो वो तुम पर हावी आ जाएगा और तुम मगलूब हो जाओगे, उसकी ख्वाहिशात के ताबे हो जाओगे, और अगर तुम कवी हो और शैतान कमजोर है तो तुम उस पर गालिब आ जाओगे और शैतान बसाविस के काबिल ना रहेगा। तो ये ला इलाहा इल्लल्लाह की नेकी बड़ी अजीम शान है। अगर एक इंसान से गुनाह सरजद हो जाए तो तौबा और इस्तिगफार की नीयत से ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ ले, नदामत हो दिल में, और साथ साथ उसकी तौहीद का इकरार और इतराफ हो, और साथ साथ ये भी सोच हो कि मेरा ये कलमा पढ़ना इब्लीस के लिए नुकसानदेह है। वो इब्लीस जो हर शर की बुनियाद बनता है, हर माशियत के सिरे पर इब्लीस बैठा है, बंदों को बरगिलाने के लिए, बसाविस पैदा करने के लिए, ये उससे नफरत का इजहार है, ताकि इस कलमे की कुव्वत से, इस कलमे की बरकत से उसकी कमर टूट जाए और वो थक हार के मांदा होकर गिर जाए, उठने के काबिल ना रहे और वसवसे पैदा करने के काबिल ना रहे। तो अल्लाह ताला की रहमत के असबाब मौजूद है, रहमत के आसार मौजूद है, मगफरत के जरिए जन्नत के सफर को तेज बनाओ और जन्नत को हासिल करने और पाने की फिक्र करो और कोशिश करो। तो इसके लिए हमने एक चीज अर्ज कर दी, जब भी कुरान पाक की तिलावत करें, उलमा से दर्स सुने, अहले जन्नत के असाब सुने, उस मकाम को खोल कर बैठ जाओ कि यहां मैं मौजूद है या हूं या नहीं, या मेरा चेहरा मौजूद है या नहीं, या मेरी शक्ल नजर आ रही है कि नहीं, और अगर नहीं आ रही
तो उन औसाफ को याद करके अपने अंदर पैदा करो। ये तलब जन्नत का शौक है, और जो बंदा गफलत का शिकार हो और उसे इस चीज का एहसास न हो, अहले जन्नत के औसाफ तो बढ़ता है मगर अपने आप को चेक नहीं करता, अपने अंदर औसाफ को पैदा नहीं करता, तो यकीनन बड़ा महरूम और शकी इंसान है वो, बदबख्त इंसान है वो। तलब जन्नत का शौक हो, अल्लाह इस शौक की कदर करता है, इस हिर्स की कदर करता है। सहाबा किराम की सीरतों में बड़े इसके आसार मौजूद हैं, जैसे उकाशा बिन महज अल गफारी रजी अल्लाह तआला अन्हु उस मजलिस में मौजूद थे जिस मजलिस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों का जिक्र किया जो बगैर हिसाब के और बगैर अजाब के जन्नत में दाखिल हो जाएंगे, और उनकी तादाद 70,000 होगी सही बुखारी की हदीस के मुताबिक, और जामे तिर्मिज़ी मुस्नद अहमद की हदीस के मुताबिक अल्लाह के नबी का फरमान है कि फस्तसतु रब्बी, मैंने अपने रब से दुआ की कि या अल्लाह इस तादाद को बढ़ा दे, मेरी उम्मत का दामन बहुत वसी है और उसमें 70,000 की तादाद बहुत थोड़ी है, या अल्लाह इसको बढ़ा दे। अल्लाह की रहमत से उम्मीद है कि अल्लाह ताला ने इस तादाद को बढ़ाया और फरमाया कि मा कुल रजुल सबून अल्फन, इन 70,000 में हर शख्स के साथ 70,000 और भी दे देता हूं जो हिसाब और अजाब के बगैर जन्नत में दाखिल होंगे। फिर आपने उनके औसाफ का जिक्र किया, जब आप खामोश हुए और ये हदीस पूरी फरमा दी तो उकाशा बिन महसन ने कहा उदुल्लाह अय्यदअनी मिनहुम, या रसूल अल्लाह मेरे लिए दुआ कर दे कि अल्लाह मुझे इन बंदों में शामिल फरमा ले, मेरा शुमार इन बंदों में फरमा दे जो रोज़े क़यामत हिसाब के बगैर और अजाब के बगैर जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया अंत मिनहुम उकाशा, तुम उन्हीं में से हो, तुम इनमें शामिल हो चुके, दाखिल हो चुके। एक और सहाबी ने अर्ज किया मेरे लिए भी दुआ फरमा दे, फरमाया कि सबका का बिहा उकाशा, उकाशा सबकत ले गया, उकाशा बाजी जीत गया, अब ये सिलसिला बंद हो चुका, अब अगर कोई और कहेगा तो उसकी दरख्वास्त काबिल कबूल ना होगी। उकाशा क्यों सबकत ले गया, बाजी क्यों ले गया, उसे जन्नत की बशारत क्यों दे दी गई, 70,000 अफराद में क्यों शामिल कर लिया गया। इसलिए उस मजलिस में सबसे पहले उकाशा ने जुमला कहा, इस रगबत को जाहिर किया, जन्नत के शौक को जाहिर किया, क्योंकि आप नातिके वही थे, अल्लाह तआला ने वही के जरिए बता दिया कि उकाशा के शौक को देखते हुए, उसके हिर्स की शिद्दत को देखते हुए उसकी तलब हमने कबूल कर ली और उकाशा को इन बंदों में शामिल कर लिया। अब जो बाद में कहेंगे वो भी नेक हैं, सालेहीन हैं, अल्लाह के पैगंबर के सहाबा हैं, लेकिन आज की मजलिस में सबसे जवां हिर्स और सबसे शदीद तमन्ना और जन्नत के हुसूल का शौक उकाशा के दिल में था जिसको कबूल कर लिया गया। तो हिर्स हमेशा अपने अंदर जवान रखो, मजबूत रखो, जन्नत की तलब और जन्नत के हुसूल का शौक। जब जन्नत की बात हो तो अहले जन्नत के औसाफ अपने अंदर पैदा करो ताकि हम भी उनमें शामिल हो जाएं। कुरान हकीम में जा बजा ये चेहरे मौजूद हैं, कहीं अहले जन्नत के चेहरे हैं, कहीं अहले जहन्नम के चेहरे हैं। उन मकामात को पढ़ो, अपने ऊपर उनको मुंतबिक करो, हम कहां दिखाई दे रहे हैं, हमारा चेहरा कहां नजर आ रहा है। और ये जन्नत के हुसूल का एक तमा हो, एक शौक हो, एक तमन्ना हमेशा मजबूत रहे और जवान रहे। अल्लाह ताला इस हिर्स की कदर करता है, इस शौक की कदर करता है। सहाबा किराम उनकी सीरतों का इजाद ये था कि हमेशा जन्नत के मुश्ताकीन होते थे और जन्नत की तलब के हरीस होते थे। कोई ऐसा मकाम उनके सामने आ जाता फौरन तैयार हो जाते। एक मजलिस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा की मौजूद में एक बात कही, फरमाया मैं यजमन ली वाहिदन अजमन लहुल जन्ना, तुम में से कौन है वो शख्स जो मुझे एक चीज की जमानत दे दे, गारंटी दे दे, मैं उसको जन्नत की जमानत देता हूं, एक वादा मेरे साथ कर ले, मैं उसे जन्नत की जमानत देता हूं। वो बात आपने मुबहम रखी, बताया नहीं कि वो बात क्या है, वो मसला क्या है। वो जानो माल की कुर्बानी भी हो सकता था। अबू ज़र ग़फ़ारी आपके करीब बैठे थे,
जिन्होंने सबसे पहले इस बात को सुन लिया, अपना हाथ खड़ा कर लिया कि या रसूल अल्लाह सल्लम, अगर बात जन्नत की है तो मैं तैयार हूं, जो भी जमानत आप चाहते हैं, जो वादा आप चाहते हैं, मैं उसको पूरा करने के लिए तैयार हूं, मुस्तैद हूं। तो रसूलुल्लाह सल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तसअलिन्नास शैया, कभी लोगों से सवाल ना करना, कभी अल्लाह के बंदों के सामने हाथ ना फैलाना, जब भी हाथ फैलाओ अल्लाह के सामने फैलाओ, जब भी मांगो अल्लाह ताला से मांगो, इस बात की मुझे जमानत दे दो। अबू ज़र ग़फ़ारी ने कबूल कर ली। बल्कि उम्र का आखिरी दौर आया, जब बंदा कमजोर हो जाता है, बुढ़ापे का शिकार हो जाता है, उस वक्त बंदा मोहताज होता है किसी से कुछ खिदमत लेने का, कोई सवाल करने का, कोई तलब पेश करने का। तो इस बात को सोचकर मदीना शहर छोड़ दिया। रब्ज़ा मकाम पर एक जंगल में उनकी जमीनें थी, वहां जाकर बसेरा कर लिया, तन्हाई के शिकार हो गए, ना कोई इंसान नजर आए और ना किसी से कुछ मांगू और ना किसी से सवाल करूं। अल्लाह के प्यारे पैगंबर से वादा कर लिया था, इसलिए पूरी जिंदगी इस वादे पर कायम रहे। घोड़े पर सवार होते, कभी कोड़ा गिर जाता हालांकि अपना कोड़ा है, तो किसी से तलब ना करते, घोड़े से उतरते, खुद उठाते और उठाकर फिर घोड़े पर सवार होते, कभी किसी से सवाल ना किया। ये उन लोगों की सीरत है जो वाकई जन्नत की तलब में मुखलिस थे, जिनके अंदर वाकई जन्नत का हुसूल और हुसूल का शौक कूट कूट के भरा हुआ था। बैतुल्लाह में अब्दुल्लाह बिन अब्बास तशरीफ फरमा थे और उनके साथ उनके शागिर्द अता बिन अबी रबाह, उलमाए ताबईन में से अजीम मुहद्दिस और फकीह, वो भी साथ तशरीफ फरमा थे। अचानक अब्दुल्लाह बिन अब्बास ने फरमाया, अला उरीका इमरातन मिन निसाय अहले जन्ना, एता तुझे एक खातून दिखाऊं जो कि जन्नती खातून है। एक जन्नती खातून देखना चाहते हो? अर्ज किया कि जी हां, बड़े शौक से देखूंगा कि चलते फिरते जन्नती इंसान का दीदार हो जाए, ताकि दिल में उसकी मोहब्बत पेवस्त हो जाए। ये मोहब्बत भी तो एक अजीम समरा है, जरूर बताइए वो इंसान कौन है, वो औरत कौन है जो जन्नती है। तो जनाब अब्दुल्लाह बिन अब्बास ने खातून की तरफ इशारा किया जो खिलाफे काबा के करीब थी, अल्लाह ताला से राज़ो नियाज़ कर रही थी। ये सियाह फाम औरत, दराज कामत, ये जन्नती खातून है। अता ने कहा कि आपको ये इल्म कैसे हुआ? जन्नती होने के लिए अल्लाह ताला की तरफ से खबर का आना जरूरी है या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से खबर का आना जरूरी है? आपको ये इत्तला कैसे मिली? तो जनाब अब्दुल्लाह ने फरमाया, उस मजलिस में मौजूद था जिसमें यह खातून अल्लाह के पैगंबर के पास आई और आकर कहा कि या रसूल अल्लाह इन्नी उसरा, मुझे मिर्गी के दौरे पड़ते हैं, दुआ कर दे कि अल्लाह ताला मुझे शिफा दे दे, बड़े शदीद दौरे पड़ते हैं, होश और अकल से बेगाना हो जाती हूं और बड़ी तकलीफ और अजियत महसूस करती हूं, दुआ करें कि अल्लाह मुझे शिफा दे दे। तो रसूलुल्लाह सब ने फरमाया, इन शेह थी सबर थी वला किल जन्ना व इन शेह थी दाऊ थू लकी, ए खातून अगर चाहो मैं दुआ कर देता हूं तुम्हें शिफा मिल जाएगी, बीमारी से निजात मिल जाएगी और जान छूट जाएगी, और अगर चाहो तो सब्र कर लो, अगर इस बीमारी पर सब्र कर लेती हो तो मैं तुमसे जन्नत का वायदा करता हूं। वो खातून हैरान हो गई, मसला तो बीमारी का था और बात जन्नत तक पहुंच गई। कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लम, आप दुआ ना कीजिए, मैं सब्र करूंगी, अगर सब्र के नतीजे में जन्नत मिल जाएगी तो मैं सब्र करूंगी। इतनी तलब जरूर है कि इन यतकश्शफ, बाज दौरे पड़ते हैं तो लिबास की होश नहीं रहती, जिस्म मेरा नंगा हो जाता है, बाद का सतर भी खुल सकता है, तो ये दुआ कर दें कि अल्लाह ताला मेरे जिस्म को बरहंगी से बचाए, जिस्म के किसी हिस्से पर किसी अजनबी की नजर ना पड़े, अल्लाह मुझे बरहना होने से बचा ले, ये दुआ कर दें। तो अल्लाह के पैगंबर ने यह दुआ कर दी कि अल्लाह इसको बरहंगी से बचा, इसके जिस्म की नुमाइश ना हो। चुनाचे उस औरत ने सब्र किया। अब्दुल्लाह बिन अब्बास फरमाते हैं, ये औरत हमारे दरमियान मौजूद रही और बड़ी अजियत का शिकार रही, इसको दौरे पड़ते थे हसी के और मिर्गी के, और उस दुख को झेलती थी और उस जो जोर और अजियत को बर्दाश्त करती थी,
अब तक पूरे सब्र के साथ उसका मुकाबला कर रही है। ये वो सहाबा जो वाकईतन जन्नत की हरीस थे। सही बुखारी की हदीस के मुताबिक अंसार सहाबा की एक जमायत अल्लाह के प्यारे पैगंबर के पास आई दुनिया की एक हाजत लेकर। हाजत ये थी कि हमारी खेती बाड़ी मदीना मुनव्वरा में है और मदीने में पानी मौजूद नहीं, आप दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला पानी के चश्मे जारी कर दे ताकि हमारी एक तकलीफ खत्म हो जाए और पानी शहर से दस्तियाब हो जाए। हमें दूर दराज से पानी लाना पड़ता है तब ये खेतियां और बागात सैराब होते हैं। आप मुस्तजाब दावत, अल्लाह ताला तो आपकी दुआ कबूल करके इन सारे पहाड़ों को सोने में तब्दील करने पर तैयार है। इतनी सी दुआ आप कर दें कि अल्लाह मदीना शहर में पानी के चश्मे जारी कर दे। अंसार सहाबा की जमात को देखकर अल्लाह के पैगंबर खुश हुए। आपने चेहरे पर पढ़ दिया कि इनके चेहरों पर कोई तलब और कोई दरखास्त है, कोई हाजत लेकर आए हैं। और ये पहला मौका है कि अंसार सहाबा ने कोई हाजत पेश करना चाहिए। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि जो भी हाजत पेश करोगे वो जरूर पूरी होगी, जरूर पूरी होगी, जरूर कबूल होगी। बताओ क्या हाजत। अंसार ये सुनकर हैरान हुए कि अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने इतनी बड़ी जमानत दे दी, इतनी बड़ी गारंटी दे दी कि वो हाजत जरूर पूरी होगी। वो चश्मे भूल गए, पानी भूल गए, अपने खेत और बागात भूल गए और कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लम हमें थोड़ा सा सोचने की मौका दीजिए, हम क्या हाजत आपके सामने पेश करें। एक नौउम्र नौजवान था बच्चा, उसने मशवरा दिया कि अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने इतनी बड़ी जमानत दे दी तो अल्लाह के प्यारे पैगंबर से अर्ज करो कि आप दुआ कर दें कि अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को बख्श दे, अल्लाह हम सबको माफ फरमा दे। खड़े हुए और पैगंबर अलैहिस्सलाम के सामने यह हाजत पेश कर दी। आपने हाथ उठा लिया, अल्लाहुम्मा अग़फिर लिल अंसार वले अबनाए अल अंसार वले अबनाए अबनाए अल अंसार, या अल्लाह अंसार को बख्श दे, या अल्लाह अंसार के बेटों को बख्श दे, या अल्लाह अंसार के पोतों को बख्श दे। ये दुआ आपने पूरी फरमाई तो अंसार फिर बोल उठे, वाले मवालीना या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह हमारे गुलामों के लिए दुआ कर दें। वो दुख सुख के साथी हमारे खिदमत गुजार, उनकी भी बख्शिश की दुआ कर दें। तो रसूलुल्लाह ने फरमाया वाले मवाजिल अंसार, या अल्लाह अंसार के गुलामों को भी माफ कर दे और अंसार के गुलामों को बख्श दे। ये हैं वो लोग जो सच्चे मगफरत जन्नत के सौदागर थे, तलबगार थे, जिनके अंदर एक हिरस थी, एक शौक था। बदर के मार्के से फारिग होकर सहाबा किराम लौट रहे हैं और मदीने के कोने में उनकी फैमिली या उनके खानदान खड़े हैं अपने मुजाहिदीन का इस्तकबाल करने के लिए, माँ बाप खड़े हैं अपने जवान बेटे का इस्तकबाल करने के लिए, बहनें खड़ी हैं अपने भाइयों का इस्तकबाल करने के लिए। उनमें एक खातून भी थी उम्मे हारिसा, जिसने अपने बेटे को अल्लाह के पैगंबर के सामने पेश कर दिया इस मारके बदर के लिए। वो भी खड़ी है अपने बेटे के इंतजार में, काफिले आ रहे हैं, एक एक के चेहरे को देख रही है, उसका बेटा उसको दिखाई नहीं दे रहा। हत्ता के सारे मुजाहिदीन आ गए और उसका बेटा उसको नजर न आया। खबर मिल गई कि बेटा आपका शहीद हो गया, आंसू जारी हो गए, बेइख्तियार रोने लगी और अल्लाह के प्यारे पैगंबर के पास रोती रोती आ गई कि मुझे मेरे बेटे के बारे में बताइए, अल्लाह ने कबूल किया या नहीं किया। फरमाया कि उम्मे हारिसा इन्ना हलचनान कसीरा व इन्नबना के लासाब अल फिरदौस आला, जन्नतें बहुत हैं और तेरे बेटे को अल्लाह ताला ने फिरदौस आला में मकाम दे दिया और फिरदौस आला में दाखिल कर दिया। वो बूढ़ी माँ जो रो रही थी बेटे के फराक में, जन्नत का सुना, आंखें खुश्क हो गई, रोना बंद हो गया और एक शौक कि मेरा बेटा जन्नती बन गया। बस फिर एक ही तलब और एक ही तमन्ना लेकर वहां से लौट आई कि अल्लाह जल्दी मुझे मौत दे दे ताकि अपने बेटे से जाकर जन्नत अल-फिरदौस में मिल जाऊं। जब मैंने बेटे की कुर्बानी पेश की है और वो जन्नत में दाखिल हो चुका तो अल्लाह के वादे हैं कि अल्लाह ताला उनके खानदान के अफराद को भी अगर वो अकीदे पर हों, सच्ची तौहीद पर हों, उनके साथ मिला देगा। चुनाचे इस तमन्ना के साथ वहां से निकल आई, आंसू खुश्क हो गए, रोना धोना बंद हो गया, बेकरारी खत्म हो गई कि बेटा जन्नत अल-फिरदौस में पहुंच चुका, और इस ख्वाहिश के साथ वापस लौटी कि अल्लाह ताला अपने पास बुला ले ताकि जन्नत अल-फिरदौस में अपने बेटे से जाकर मिल सकूं।
कि जन्नत के सच्चे सौदागर अबू दहदा रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने पूरा बाग खर्च नहीं किया, पूरा बाग पेश नहीं किया। किस्सा क्या था? सिर्फ एक दरख्त खरीदने के लिए। उस दरख्त के बारे में रसूलुल्लाह ने फरमाया था, जिसका भी वो दरख्त था कि ये दरख्त तुम दे दो, मैं तुमसे वादा करता हूं कि इसके बदले तुम्हें जन्नत में एक दरख्त हासिल होगा। मगर वो शख्स जो कि यतीम था और ये दरख्त ही उसका वाहिद सहारा था, इस पेशकश पर आमादा ना हो सका। अबू दहदा भी ये बात सुन रहे थे, उसको तन्हाई में ले गए कि ये दरख्त तुम मुझे भेज दो और इसके बदले में तुम्हें क्या देना चाहता हूं, मेरा वो बाग जो जरबुल मसल है जिसमें 600 दरख्त है खजूरों के, वो तुम सारा का सारा दे लो, ये एक दरख्त मुझे दे दो। वो शख्स हैरत से देख रहे, अबू दहदा ये क्या बात कर रहे हो, एक दरख्त के बदले तुम्हारा ये बाग जो पूरी दुनिया में मारूफ जरबुल मसल है, बड़ा कीमती बाग, फलों से लदा फदा बाग, तुम ये सारा देने के लिए तैयार हो एक दरख्त के बदले? हाँ मैं तैयार हूं, सौदा हो गया। अल्लाह के प्यारे पैगंबर के पास आए, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने उस शख्स से कहा था ये दरख्त दे दो, उसके बदले जन्नत का वादा करता हूँ, जन्नत के एक दरख्त का वादा करता हूँ, ये पेशकश मेरे लिए भी है। फरमाया कि हाँ तुम्हारे लिए भी है। तो कहा वो दरख्त मैं ले चुका हूँ, खरीद चुका हूँ और ये सारा ये दरख्त जो है वो देने के लिए तैयार हूँ। वो दरख्त दे दिया, यूं जन्नत का सौदा कर लिया। बच्चे और बीवी उस बाग ही में थे, बाग में चले गए। या उम्मत दहदा उखरुजी मिन अल-हदीका, उम्मे दहदा बाग से बाहर आ जाओ, बच्चों को लेकर बाहर आ जाओ। बाग के अंदर भी नहीं गए कि अंदर जाके देखूं कहीं दिल परेशान ना हो कि मैंने क्या सौदा कर लिया, घाटे का सौदा कर लिया। उम्मे दहदा बाहर आ गई, क्या मामला है? कहा कि हमने ये बाग बेच दिया। पूछा किस कीमत के इवज? फरमाया कि जन्नत के एक दरख्त के इवज, जन्नत के एक दरख्त के इवज बाग का सौदा कर लिया। उम्मे दहदा नेक बीवी कतन परेशान ना हुई, कोई वबेला ना किया कि ये क्या कर बैठे हो, बच्चे कहां से खाएंगे, बल्कि कहा कि अबू दहदा मुबारक हो, तुमने बड़ा कामयाब सौदा कर लिया, ये पूरा बाग तो खर्च कर दिया लेकिन जन्नत के वादे तुम्हारे साथ हासिल हो गए, जन्नत के दरख्त की बशारत तुम्हें मिल गई। ये जन्नत के सच्चे सौदागर और सच्चे तलबगार थे, जो वाकईतन जन्नत की तलब और उसके हुसूल में मुखलिस थे और हर वो काम करने के लिए तैयार थे जो अहले जन्नत के औसाफ में से है। एक बार रसूल अल्लाह तशरीफ फरमाते, अचानक आपने फरमाया कम मिन इज़्ज़िन मुअल्लक़िन लबिज़ हदाय फिल जन्ना, जन्नत का एक मंजर मेरे सामने है और मैं जन्नत में बड़े बड़े दरख्त देख रहा हूं और वो फलों के गुच्छे से भरे हुए हैं और उन सारे खोशों पर सारे गुच्छों पर ये नाम लिखा हुआ कि हाद ही लबी दहदा, ये सारे दरख्त और ये सारे गुच्छे अबू दहदा के लिए। बंदा इस तरह मुखलिस हो तो अल्लाह ताला भी अपने बंदे पर अपनी रहमतों की बारिश करता है। अल्लाह ताला ने दिखा दिया कि अबू दहदा का सौदा कतन खसारे वाला नहीं था, वो जन्नतों में अल्लाह ताला की ज़ियाफ़त हासिल करेगा, जन्नतों की विरासत उसको हासिल होगी। मार के बदर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाते, आपने सहाबा को दावत दी, कूमू खड़े हो जाओ, दौड़ो और भागो, इला जन्नत नर्ज़ुह समावातुल अर्ध, उस जन्नत की तरफ जिसकी चौड़ाई आसमान और जमीन के बराबर है। माना मार का तैयार है, मुशरिकीन से किताल शुरू कर दो और इसका नतीजा जन्नत है। एक नौजवान लाउबाली सा अल्लाह के प्यारे पैगंबर के सामने आ गया, झोली में खजूरें थी। उमैर इब्ने हमाम उसका नाम, कहा कि या रसूलल्लाह सल्लम ऐसी जन्नत का वादा है जिसका अर्ज आसमानों और जमीनों के बराबर है? फरमाया कि हाँ हाँ इसी जन्नत का वादा है। कहा कि या रसूलल्लाह सल्लम अगर मैं मार के में कूद पड़ूं, दाखिल हो जाऊं, मुकबदन गैरा मुदबिरिन, आगे ही बढ़ता जाऊं और दुश्मनों को पुश्त ना दिखाऊं, हर जख्म सीने पर खाऊं और पुश्त पर ना खाऊं, तो अल्लाह सल्लम मुझे जन्नत अता फरमा देगा, मेरे गुनाह बख्श देगा। फरमाया कि हाँ अगर इस तरह तुम दाखिल हो जाओगे, गुनाहों की बख्शिश भी होगी और जन्नत का हुसूल भी होगा। उस शख्स ने खजूरों की तरफ देखा, उसमें 7 खजूरें निकाल ली कि ये खा लेता हूं ताकि मारके के लिए लड़ाई के लिए कुव्वत हासिल हो सके, बाकी खजूरें फेंक दी। वो 7 खजूरें खाने लगा तो फिर खजूरों से कहता है अगर तुम्हें खाने बैठ गया तो दुनिया का ठिकाना लंबा हो जाएगा, मुझे तो फौरी जन्म चाहिए।
उन्हें भी फेंक दिया और मारके में कूद गया और शहीद हो गया। काना सादिकन फसद्दकहुल्लाह, जो बात कही थी वो महज नाराबाजी नहीं थी, दिल से कही थी, सच्चा था। अल्लाह ने उसकी सदाकत का भरम रख लिया और सदाकत की लाज रख ली। रसूलुल्लाह सम के सामने एक सहाबी आया, जिहाद में शरीक है, मारके के बाद आपने गनीमत का माल तकसीम किया, उसे भी बुलाया कि अपना हिस्सा ले लो। उसने कहा कि मत तबातु को लिहाजा बोला कि तबातु का अन उर्मा हा हुना फी सबीलिल्लाह, या रसूलुल्लाह सल्लम, मैंने दुनिया के माल की खातिर आपकी तबाह नहीं की, बल्कि इसलिए आपकी तबाह की है कि ये मारके में शरीक होता रहूं, मैदान जिहाद में जाता रहूं, और किसी मारके में यहां तीर लगे, गर्दन की तरफ इशारा किया, यहां तीर पे बस दो और मैं शहादत का नजराना पेश कर दूं, अपनी जान का नजराना पेश कर दूं। तो अल्लाह के नबी खामोश रहे, अगले मारके में मौजूद था। जंग के बाद जब सहाबा को देखा गया, वो दिखाई ना दिया, फरमाया कि उसको तलाश करो वो कहां है, तो वाकई वो मिल गया एक जगह, उसका जुस्सा पड़ा हुआ था। अल्लाह के पैगंबर वहां तशरीफ ले गए, जहां उसने उंगली रखी थी वहीं तीर लगा हुआ था, और प्यारे पैगंबर ने फरमाया कि कान सादिकन फसद्दकहुल्लाह, सच्चा था। अल्लाह ने इसकी सदाकत के भरम को साबित करा, इसकी सदाकत के भरम को कायम रखा। अल्लाह ताला ने फरमाया कि इसकी तफ़ीन करो ताकि इसको दफन कर सके। उसने माल गनीमत रद्द कर दिया था, माल कबूल नहीं किया था, जिससे यह अंदाजा हो सकता था कि ये मालदार होगा, ताजर होगा। किसने सोचा कि मुझे जरूरत नहीं है, लेकिन जब उसका माल देखा गया तो उसके माल में कुछ नहीं था सिवाय एक चादर के, इतनी छोटी कि सर ढांते तो पांव नंगा हो जाता और पांव ढांते सर नंगा हो जाता, कफन भी पूरा न था। अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने अपने जुब्बे मुबारक उतारा और फरमाया कि इसने इसको कफन दे दो। चादर से पांव ढांपे गए और अल्लाह के प्यारे पैगंबर के जुब्बे से उसके मुंह को ढांपा गया, चेहरा को ढांपा गया, यूं उसको उसकी तकफीन हुई। अल्लाह ताला ने सदाकत का भरम भी रख लिया, शहादत की मौत भी दे दी और कब्र भी अपने प्यारे हबीब के जुब्बे के साथ उसको उतारा। इतनी बड़ी सआदत उसको हासिल हुई। यकीनन ये वो लोग हैं जो जन्नत के सच्चे तरफगार थे, जिनके अंदर हुसूल जन्नत का शौक था। तो अर्ज करने का मकसद ये है कि आज हमारे सामने बशारतें नहीं है, अल्लाह के प्यारे पैगंबर दीन बयान करके चले गए, लेकिन कुरान और हदीस का जखीरा हमारे सामने मौजूद है। जगह जगह अहले जन्नत के चेहरे मौजूद हैं, जगह जगह अहले जन्नत के औसाफ मौजूद हैं। हम वो पढ़ें तो वहां तवक्कुफ इख्तियार करें, रुकें और ठहरें, उन औसाफ को अपने अंदर परखने की और चेक करने की कोशिश करें, हमारे अंदर ये मौजूद हैं या नहीं। अगर मौजूद हो तो और कुव्वत पैदा करें और हुस्न पैदा करें, और अगर मौजूद ना हो तो उन औसाफ को अपनाने की पूरी पूरी कोशिश करें। ये आज जन्नत की तलब का शौक का मजर होगा कि वाकई आप जन्नत की हरीस हैं और जन्नत के सच्चे तलबगार हैं। और अगर पढ़ते हैं लेकिन इस तरफ कोई ध्यान नहीं, कोई तवज्जो नहीं, कोई शौक और जौक नहीं, तो फिर वो जो एक मनहज था सहाबा किराम का, हुजूर जन्नत का शौक उन पर तारी था, हम उससे महरूम हैं। ये एक तरीका आज मौजूद है, कुरान पाक से हदीस मुबारक से अहले जन्नत के औसाफ को हम पढ़ें और सुने, अपने अंदर मुंतबिक करने की कोशिश करें। मौजूद हो तो और कुव्वत पैदा करें, और मौजूद ना हो तो पूरी एक सलाहियत के साथ और पूरी कुव्वत और ताकत के साथ उन औसाफ को अपने अंदर पैदा करने की कोशिश करें। साथ साथ दुआएं हैं, अद्दुआ सलाहुल मोमिन, दुआ मोमिन का हथियार है, दुआओं की कसरत हो ताकि अल्लाह ताला हमें अहले जन्नत में शामिल फरमा ले। अकूल कौली हाजा वस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वाखिरु दावाना अन अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जन्नत की तलब के लिए जा बजा जिस सिफत का जिक्र किया है वो तकवा है, और इद्दत المتقين कि जन्नत मुत्तकीन के लिए तैयार की गई है। वल आकिबतु लित्तक्वा, फरमाया कि बेहतरीन अंजाम कार तकवा के लिए है। बतजवदू फ़ैन खैर ज़ाद तकवा, और ज़ाद राह तैयार करो आखिरत का, और सबसे बेहतरीन ज़ाद राह तकवा है। तकवा का ज़ाहिरी मन अल्लाह का खौफ, ऐसा खौफ जो गुनाहों के मुकाबले में एक आड़ और दीवार बन जाए। अल्लाह ताला के खौफ की और तकवा की इतनी ऊंची दीवार तामीर कर लो, कोई गुनाह सामने आए
तो वो ऊंची दीवार बीच में हायल हो जाए जिस पर चढ़कर उस गुनाह तक पहुंचना मुमकिन ही ना हो, उस दीवार को अबूर करना मुमकिन ही ना हो। ये तखवा जिसका जाहिरी माना अल्लाह का खौफ है कि उसका खौफ हमेशा अपने अंदर कायम रखो, हमेशा उसकी रिकाबत का तस्वुर अपने सामने रखो, जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लम ने उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में फरमाया था कि असदकुहुम हयान, इस उम्मत में सबसे सच्ची हया जो है वो उस्मान के अंदर है, सबसे बड़ा हयादार उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु है। और हया जो शरई होती है उसका माना क्या है, अल्लाह ताला से हया, अल्लाह ताला से हया, जैसे बाप से हया होती है, वालदा से हया होती है, भाइयों से दोस्तों से हया होती है, उनके मौजूद में हम गुनाह नहीं करते, वो देख रहे हो हम गुनाहों से बचते हैं और बिल्कुल अपने आप को सीधा रखते हैं, और वो मौजूद ना हो तो गुनाहों का इर्तिकाब कर डालते हैं। तो अल्लाह ताला के बारे में ये तसव्वुर तो मौजूद है, हर वक्त देख रहा है, रात हो दिन हो, किसी हम गोशे में छुपे बैठे हों अल्लाह ताला देख रहा है, सफर हो हदर हो मस्जिद हो घर हो बाजार हो, हर मकाम पर देख रहा है, ये तसव्वुर तो मौजूद है। लेकिन साथ साथ हया पैदा कीजिए कि अल्लाह ताला देख रहा है तो उसको देखते हुए, वो देख रहा है तो मैं गुनाह कैसे करूं, बाप देख रहा है भाई देख रहा है तो गुनाह नहीं करता, अल्लाह देख रहा है तो गुनाह क्यों करूं मैं, एक हया पैदा करो, सबसे बढ़कर हया अल्लाह ताला के साथ। हाफिज़ इब्न क़य्यिम का कौल है कि या मन जअलतल्लाह अहबन नाज़रीन इलैक, ऐ बंदे तुझ पर अफसोस है, तुझे जो भी देखने वाले हैं तूने सबसे हल्का और घटिया देखने वाला नऊज़ु बिल्लाह अल्लाह को करार दे दिया। दुनिया के सामने जाते हो और पारसाई का रूप धार लेते हो, बड़ा अपने आप को मुत्तकी जाहिर करते हो, और जब खलबत होती है कोई देखने वाला नहीं है सिर्फ अल्लाह देख रहा है तो चुन चुन कर गुनाह करते हो, अल्लाह की हदों को पामाल करते हो। माना जो भी तुम्हें देख रहे हैं तुमने सबसे हल्का और कम अल्लाह ताला को लिया है, अल्लाह ताला को समझा है, नहीं अल्लाह ताला की हया अपने अंदर पैदा करो, ये तसव्वुर जागुज़ी हो कि अल्लाह हमेशा देख रहा है, और फिर साथ साथ ये तसव्वुर जागुज़ी हो कि उसकी हया का एहतराम करना है और उसकी हया के तकाज़ों को पूरा करना है। और ये हकीकत तकवा है जो कि अहले जन्नत का सरमाया और ज़ाद राह है। अल्लाह ताला ने जा बजा अहले तकवा की तारीफ की, उन्हें जन्नत की विरासत पेश की और जन्नत के वादे उनके साथ फरमाए, तो हम भी इस तकवा को लें ज़ाहिरी माना के साथ, गुनाहों से अपने आप को बचाएं, और गुनाह हो जाए तो उस पर तौबा करना, यह भी तकवा है। जो अभी हमने मकाम सुना कि उनसे गुनाह हो जाए तो फौरन अल्लाह का जिक्र करते हैं और तौबा और इस्तिगफार करते हैं, ये भी मुत्तकी लोग हैं। तो तौबा को मुलतवी ना करें, और फौरन हम तौबा की तरफ आमादा हो जाए और तौबा की एक इस्तेदाद और सलाहियत हमारे अंदर मौजूद हो, तो ये सारी अलामात तकवा है। और अगर हकीकत तकवा पर जाए तो असल तकवा का मायना यह है अल्लाह ताला का खौफ हो, जो अवामिर है उनको अदा करके और जो नवाही उनसे इज्तनाब करके, जो अल्लाह ताला ने हुक्म दिए उन्हें कबूल करते जाएं, अपनाते जाएं, और जिस चीज से रोका उनसे बचते जाएं। मा अताकुम रसूल फखुदूह वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, और यह भी तकवा ऐन तकवा है, हर अमल के अंजामदेही अल्लाह के प्यारे पैगंबर के तरीके और आपकी सुन्नत के मुताबिक हो। याद रखो कोई नेकी आप इख्तियार कर लें वो कितनी अजीम शान हो, वो कुछ नहीं जब तक अल्लाह के प्यारे हबीब की मोहर ना हो और आपकी सुन्नत से साबित ना हो। वरना बाद सहाबा ने अजम किया था रात भर के क्याम का हमेशा के लिए, अगर 50 साल की जिंदगी मौजूद है तो 50 साल पूरी पूरी रात जागेंगे और मुसल्ले की पुश्त पर सवार रहेंगे, और एक ने आगे 50 साल अगर जीऊं हमेशा रोदे रखूं कभी नागा ना करूं, और एक ने कहा कि अगर 50 साल की उम्र भी मिल जाए मस्जिद में गुजार जाऊं और घर बार को छोड़ दूं। बज़ाहिर नेकी बड़ी भारी भरकम है, इमामुल अंबिया ने सुनी तो आपके चेहरे पर गुस्सा जो है वो जाहिर हो गया, लगता था कि सुर्ख अनार आपके चेहरे पर निचोड़ दिया गया हो। आपने बुला लिया और कहा कि सबसे बड़ा मुत्तकी मैं हूं, मुझसे कोई तकवा में बढ़ नहीं सकता, और जो तुमने अजम किए रात रात भर के जागने के, 50 साल जमाने भर के रोजों के, 50 साल उम्र भर के मस्जिद के इतकाफ के, 50 साल, ये सारी बातें मेरे तरीके से साबित नहीं, अगर ये कर जाओगे मेरे दीन से भी खारिज हो और मेरी उम्मत से भी खारिज हो। जबकि तकवा का तकाजा ये है कि मेरे पीछे चलो, मेरे पीछे लगो, मेरी सुन्नत का इत्तेबा करो,
मेरे निजाम और तरीके को अपनाओ और कबूल करो, ये हकीकत तकवा है। तो इन सारे मानी के साथ अपने अंदर तकवा का जौहर पैदा करो, क्योंकि जन्नत के वायदे अहले तकवा के लिए हैं, उन लोगों के लिए जिनके जाहिर और बातिन तकवा के नूर से आरास्ता हैं और तकवा के नूर से मुनव्वर हैं। अल्लाह पाक हमें तौफीक अता फरमा दे, अल्लाह हमसे राजी हो जाए, अल्लाह पाक हमारे जाहिर और बातिन को तकवा के नूर से आरास्ता फरमा दे, अल्लाह हमको अमल सालेह की तौफीक अता फरमा दे, या अल्लाह हमारे बीमारों को शिफा अता फरमा दे। इलाहुल आलमीन, ये कोरोना वायरस जो पूरी तरह इस मुल्क पर पेवस्त हो चुका, हमसे इसको उठा ले, तमाम बिलादे इस्लामिया से उठा ले। या अल्लाह हमें और हमारे अहले खाना को इस शर इस मर्ज से महफूज फरमा। या अल्लाह आलम इस्लाम को गलबा अता फरमा दे। या अल्लाह हमारी पवादे ऊंची फरमा दे। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا